खराटे मारना, रात सोते वक्त खराटे मारता है, लाइफ पार्टनर परेशान होता है, या जिस कमरे में कोई सोया होता है, तो आजकल तो हर बंदे के हाथ में मोबाइल हैं, तो बेचारे की वीडियो रिकॉर्ड हो जाती है। खराटों की बेहतरीन मेडिसन ओपीएम 200 में एक डोज दे सकते हैं। अगर ओपीएम ना हो तो एक और मेडिसन है, वो बहुत बेहतरीन काम करती हैं, वो है कैक्टस। कैक्टस बहुत ज़बरदस्त मेडिसन है। अगर कैक्टस भी किसी को ना मिले तो एक और मेडिसन मैं बताता हूँ, वो है क्यूप्रमेट। ये स्लीप पैरालाइज को भी ठीक करती है और खराटों को बिल्कुल बेहतरीन कर देती है, खराटों को ख़त्म कर देती हैं। तो सबसे अच्छी मेडिसन हमने आपको बता दी हैं। आप सुकून से सोइएगा, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।